हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इदरिसी हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे ड्राई कोल्ड सस्पेंशन के बारे में। ड्राई कोल्ड सस्पेंशन कौन कौन सी बीमारी में यूज होता है, इसमें कौन कौन से कंपोजिशन हैं, इसके बेनिफिट, साइड इफ़ेक्ट और अन्य प्रकार की जानकारी लेंगे। ड्राई कोल्ड सस्पेंशन में पैरासीटामोल 250 मिलीग्राम, फेनाफिलेराइन हाइड्रोक्लोराइड 5 मिलीग्राम, क्लोरोफेनामाइन मेलेट 2 मिलीग्राम। ड्राई कोल्ड सस्पेंशन एनाल्जेसिक, एनीपैरेटिक और डायग्नोस्टिक होते हैं। इसके यूज की बात करें तो छोटे बच्चों को बुखार, सर्दी, खांसी, नज़ला होने पर इसका प्रयोग होता है। इसकी डोज बच्चे के उम्र तथा वजन के अनुसार तथा उसकी कंडीशन के अनुसार डॉक्टर निर्धारित करते हैं। अपने से इसका प्रयोग न करें, डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्रिप्शन लेकर ही बच्चे को यूज कराएं। कंपनी की बात करें तो हेरिजिन कंपनी का सस्पेंशन है। प्राइस की बात करें तो 60 रुपये MRP है। सभी मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध है।